दोस्तों अगर आपके भी मोबाइल फ़ोन का स्पीकर का आवाज़ बहुत ही कम हो चुका है, जब आपका फ़ोन नया था, जब आपने अपना फ़ोन नया लिया हुआ था तो उस टाइम आपके फ़ोन का जो स्पीकर का आवाज़ था, वो बहुत ही सही था। बट जैसे-जैसे आपका फ़ोन पुराना होते गया, आपका जो फ़ोन का स्पीकर का आवाज़ है वो धीमा होते चला गया। और अभी के टाइम में जब भी आप किसी से कॉल पे बात करते हैं, तो अगले पर्सन का जो आवाज़ होता है वो आपको बहुत ही कम सुनाई देता है। या फिर जब भी आप यूट्यूब पे कोई वीडियो देखते हैं या फिर मूवी देखते हैं या फिर सॉन्ग सुनते हैं, तो उसका आवाज़ बहुत ही धीमा सुनाई देता है। और ये सारा चीज़ देख कर के अब आप ये सोच रहे हैं कि अब हमें अपने फ़ोन का जो स्पीकर है, इसे बदलवाना पड़ेगा या फिर इसे ठीक कराना होगा। तो दोस्तों मैं यहाँ पे आप सभी को बता दूँ कि ऐसा आपको करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को एक ऐसा ट्रिक बताने वाला हूँ, एक ऐसा सेटिंग बताने वाला हूँ, जिसके थ्रू आप अपने फ़ोन के स्पीकर का आवाज़ बढ़ा सकते हैं, इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो आइए चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं आप सभी को बताता हूँ कि कैसे आप अपने फ़ोन के स्पीकर का आवाज़ बढ़ा सकते हैं। इसके लिए दोस्तों सिंपल आपको करना क्या है, आपको कहीं पे भी जाने की ज़रूरत नहीं है। बस आपको एक छोटा-सा काम करना है अपने फ़ोन के अंदर। उसके बाद जिस तरीके से आपके फ़ोन के अंदर स्टार्टिंग में आवाज़ आ रहा था स्पीकर से, बिल्कुल उसी तरीके से आपके फ़ोन के अंदर स्पीकर से आवाज़ आने लगेगा। बस दोस्तों आपको करना क्या है, आपको अपने फ़ोन के अंदर प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल करना है। तो सिंपल आपको अपने फ़ोन के अंदर प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। प्ले स्टोर एप्लीकेशन ओपन करने के बाद यहाँ पे जो सर्च का बटन दिया होगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। ओके, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों आपको क्लिक करके यहाँ पे आपको वॉल्यूम बूस्टर लिख करके सर्च करना है। प्ले स्टोर के अंदर आपको ये लिख करके सर्च करना है। जैसे ही दोस्तों आप प्ले स्टोर के अंदर वॉल्यूम बूस्टर लिख करके सर्च करेंगे, तो यहाँ पे दोस्तों आपके सामने एक एप्लीकेशन आएगा, ये वाला एप्लीकेशन। आपको करना क्या है, प्ले स्टोर से आपको इसी वाले एप्लीकेशन को अपने फ़ोन के अंदर आपको इंस्टॉल कर लेना है। इसी एप्लीकेशन के थ्रू आप काफ़ी आसानी से आप अपने फ़ोन का स्पीकर का जो आवाज़ है, उसको आप इंक्रीज़ कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा आप बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं, ये जो एप्लीकेशन है इसका काफ़ी अच्छा रेटिंग है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ कि ये जो एप्लीकेशन है वो काफ़ी कम एमबी का है, 4.1 एमबी का मात्र ये एप्लीकेशन है। और इस एप्लीकेशन को 50 मिलियन से भी प्लस लोगों ने डाउनलोड करके और अपने फ़ोन का जो स्पीकर का आवाज़ है उसे ठीक किया है। तो आपको भी इसी एप्लीकेशन के थ्रू अपने फ़ोन का स्पीकर का आवाज़ आपको सही करना है, ठीक करना है। तो प्ले स्टोर से आपको आकर के इस एप्लीकेशन को आपको अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल कर लेना है। तो चलिए यहाँ पे हम फटाफट इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेते हैं। उसके बाद इस एप्लीकेशन का जो सेटिंग है वो मैं आपको बताता हूँ, ताकि आप भी अपने फ़ोन के अंदर जो फ़ोन स्पीकर का आवाज़ है उसको आप बूस्ट कर सकें। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे हमारे फ़ोन के अंदर ये जो एप्लीकेशन है इंस्टॉल हो चुका है। यहाँ पे आपको आकर के इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। एप्लीकेशन इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे जो ओपन का बटन दिया होगा, आपको ओपन वाले बटन पे क्लिक करके इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। जैसे ही दोस्तों आप इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन के अंदर ओपन करेंगे, तो यहाँ पे आपके सामने फर्स्ट में ही कुछ आपसे परमिशंस मांगेगा। ओके, यहाँ पे जो भी आपसे परमिशन मांगा जाता है, यहाँ पे जो अलाउ का बटन दिया होगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करके परमिशंस को आपको अलाउ कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको देखना है, यहाँ पे आपको एक सेटिंग का आइकन मिलेगा। यहाँ पे जो सेटिंग का आइकन दिया हुआ होगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अगेन यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है सेटिंग्स का, आपको यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप सेटिंग्स वाले बटन पे क्लिक करेंगे, आपके सामने जो आपका अगला पेज होगा, यहाँ पे कुछ इस तरीके से आ जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलेगा मैक्सिमम अलाउड बूस्ट का। यहाँ पे जो ऑप्शन दिया होगा, आप यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसके थ्रू आप अपने फ़ोन का जो स्पीकर का आवाज़ है उसे आप बढ़ा सकते हैं, बूस्ट कर सकते हैं। तो जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करेंगे, तो यहाँ पे आपका पहले से 60% पे सेलेक्ट होगा। और यदि दोस्तों आपके फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल ही कम हो चुका है, तो अब आपको यहाँ पे एक सेटिंग करना है। यहाँ पे दोस्तों आपको 60% से बढ़ा करके यहाँ पे आपको 80% पे इसको सेट कर देना है। ओके, यहाँ पे केवल आपको ये एक सेटिंग करना है, उसके बाद यहाँ से आपको बाहर आ जाना है। और यहाँ पे दोस्तों एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि यहाँ पे आपको 80% से ज़्यादा नहीं करना है। अगर आप अपने फ़ोन का स्पीकर का जो आवाज़ है उसे आप सही करना चाहते हैं, तो यहाँ पे आपको 80% से अधिक नहीं करना है, नहीं तो जो आपका फ़ोन का स्पीकर है वो ख़राब भी हो सकता है। तो यहाँ पे आपको आकर के केवल एक सेटिंग ये करना है, उसके बाद यहाँ से आपको बाहर आना है। बाहर आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको फर्स्ट वाले पेज पे ही एक आपको ऑप्शन मिल जाएगा, ये बूस्ट वाला। यहाँ पे दोस्तों जब आप स्टार्टिंग में आएंगे, तो यहाँ पे ये 0% पे सेट होगा। आपको क्या करना है, इसको इस तरीके से बढ़ा करके आपको 20% पे सेट कर देना है। बस दोस्तों यहाँ पे आपको इस एप्लीकेशन के अंदर केवल ये दो सेटिंग करना है। जैसे ही दोस्तों आप इस एप्लीकेशन के अंदर केवल ये दोनों सेटिंग कर देंगे, आपका फ़ोन का जो स्पीकर का आवाज़ है वो इंक्रीज हो जाएगा, बढ़ जाएगा। जिस तरीके से आपने नया फ़ोन लिया हुआ था, उस समय आपके फ़ोन से जिस तरीके से स्पीकर से आवाज़ आ रहा था, बिल्कुल ये दोनों सेटिंग करने के बाद आपके फ़ोन से अब स्पीकर से आवाज़ आने लगेगा।